अस्सलाम वालेकुम। आज के दिन ही हम तीसरी वीडियो बना रहे हैं। फिर ये ना कहिएगा कि वो कपड़े आपने चेंज क्यों नहीं किए, क्योंकि भी इतनी ज़्यादा कीबोर्ड की वैरायटी है तो वो एक वीडियो में अगर करेंगे तो ये तो घंटे से भी ऊपर की वीडियो बन जाएगी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ जवाद फ्रॉम गेम एंड गैजेट्स। आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से विजिट करने वाले हैं स्टारटेक गेमिंग सॉल्यूशंस का और बात करेंगे चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड्स के बारे में और अपडेट करेंगे उनकी प्राइसेस। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि हमारा चैनल गेमिंग और गेमिंग के रिलेटेड प्रोडक्ट्स पे वीडियो बनाता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं गेमिंग और गेमिंग प्रोडक्ट्स पे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम। आज के दिन ही हम तीसरी वीडियो बना रहे हैं। फिर ये ना कहिएगा कि वो कपड़े आपने चेंज क्यों नहीं किए, क्योंकि भी इतनी ज़्यादा कीबोर्ड की वैरायटी है तो वो एक वीडियो में अगर करेंगे तो ये तो घंटे से भी ऊपर की वीडियो बन जाएगी। तो पहले आपको मेम्ब्रेन कीबोर्ड और हमने कॉम्बोज बताए हैं 4-in-1 2-in-1। अभी हम मैकेनिकल कीबोर्ड लेके आए एंट्री लेवल के। अभी ये हमारे पास है K12। ये चाइनीज़ ब्रांड में है, मैकेनिकल कीबोर्ड है। ब्लू स्विचेस में भी अवेलेबल है, रेड स्विचेस में भी अवेलेबल है और इसमें तकरीबन 10-12 से ज़्यादा लाइटिंग इफ़ेक्ट्स हैं और ये रेनबो में है। रेनबो और आरजीबी में फ़र्क ये होता है कि रेनबो में एक जो कीज़ होती है उसमें जो एक कलर दिया हुआ है, मसलन ये रेड कलर है तो इसमें रेड कलर ही होगा, ये चेंज नहीं होगा। जो आरजीबी फुल कलर होते हैं वो एक कीज़ में कम से कम 7 कलर्स होते हैं मिनिमम, और अंदाज़न बता रहा हूँ शायद इससे ज़्यादा भी हो। तो वो आप अपनी मर्ज़ी से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं। इसमें इफ़ेक्ट्स आते हैं, वेव बन रहा है या कुछ और बन रहा है तो, लेकिन उसमें कीज़ का जो कलर है ना वो चेंज नहीं होगा। तो ये अभी K12 आपको मिलेगा, रेड्स मिले या ब्लू मिले, ये आपके लिए इस टाइम प्राइस है ईद के लिए 3800। वैसे 4000 प्लस ही प्राइस है इसकी, इससे कम नहीं है, 3800 का मिलेगा। और इसी तरह ये भी चाइनीज़ है, एक इनफिक नाम है V910H। इसमें 2-3 किस्म के हमारे पास पड़े हुए हैं। इसमें सिर्फ वाइट कलर में सिंगल लाइट ब्लू में भी अवेलेबल है, और जिस तरह मैंने आपको बताया कि रेनबो, ये भी रेनबो में है, ब्लू लाइट्स के साथ और ब्लू कीज स्विच के साथ। ये भी आपको मिल जाएगा। जो ब्लू वाला है वो 3500 में मिल जाएगा, जो रेनबो वाला है वो 3800 में मिल जाएगा। उसके बाद ये आ जाते हैं, ये हमारे पास पीकेएल में है, ये गेम पावर का वॉरलॉक कॉम्पैक्ट कीबोर्ड है। ये पीकेएल हम कहते हैं 10 कीज लेस, जो साथ में नम पैड होता है ना वो नहीं होता इसमें, इसलिए इसको 10 कीज लेस भी कहते हैं। तो ये रेड स्विच में अवेलेबल है, बड़ा बेहतरीन और शानदार कीबोर्ड है, ब्रेडेड केबल के साथ है। और ये जो सा है अभी इन दिनों इसकी प्राइस 4000 है। उसके बाद आ जाएंगे हम, ये रैप्चर कीबोर्ड आया है। ये बेसिकली हांगकांग की कंपनी है, उसका कीबोर्ड है। ये फुल आरजीबी में है और है 10 कीज लेस में। तो मैं आपको थोड़ा सा इसको दिखा भी देता हूँ। ये इसकी बुक वगैरह, ये इसकी ब्लू स्विचेस के साथ है और फुल आरजीबी के साथ है। इसकी सॉफ्टवेयर भी है और इसकी आरजीबी एड्रेसेबल है, और ये आपको मिलेगा 6000 का। और मेरे ख्याल से 6000 की प्राइस में कोई भी टीकेएल में कीबोर्ड इस टाइम मार्केट में अवेलेबल नहीं है। ये है ओला का, ये भी मैकेनिकल कीबोर्ड है, ब्लू स्विचेस के साथ। Z2016 मॉडल है इसका। इसकी क्लिक जो सी है बड़ी बेहतरीन है, और ये भी है रेनबो में है। ये इस टाइम इसकी प्राइस है 6500 रुपया। ओला के और भी कीबोर्ड हैं हमारे पास, काफ़ी मॉडल अवेलेबल है। उनमें से एक ये है F2088, ये 7500 रुपये का मिलेगा। ये हैंड रेस्ट के साथ है और ये भी रेनबो में ही है। और ये लेकिन ये इसमें जो शेड है वो ये मैं बता दूँ, इसमें जो शेड है ये इस तरह के सिल्वर कलर में आएगा। ये की प्रेस करें। हाँ, और ये जो सा है ये सॉरी ब्राउन स्विच में, ये ब्राउन में नहीं, ब्राउन स्विच में है, ब्लू स्विचेस में नहीं है। ये ब्राउन स्विचेस में है। ब्राउन स्विच जो से हैं वो होते हैं ब्लू
और रेड के दरमियान ना बहुत ज़्यादा इसका आवाज़ होती है और ना बिल्कुल साइलेंट में होते हैं, इसको ब्राउन कहते हैं, ब्राउन स्विचेस होते हैं। और उसके बाद जो सा है हमारे पास ये मैंने रेड ड्रैगन का एंट्री लेवल का जो वेलम है ये भी रेनबो में है और ये भी ब्लू स्विच के साथ है और इसमें भी 10-12 किस्म के इफेक्ट्स होंगे। इसका मॉडल नंबर है K608, लेकिन ये मिनिमम 9,000 रुपये का है रेड ड्रैगन में। बाकी टी डैगर, रेड ड्रैगन, लॉजिटेक हमारे पास पड़े हुए हैं सारे, लेकिन वो फिर प्राइसेस जो सी है ना ऊपर से ऊपर जाती जाएंगी जितनी आप लेना चाहें। फिर इसके अलावा हमारे पास 60%, 70%, 10 केस लेस वगैरह हर किस्म का कीबोर्ड आपको मिलेगा हमारे से। थैंक यू। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप स्टारटेक से कुछ बाय करना चाहते हैं तो नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप रब्ता कर सकते हैं। और उनकी वेबसाइट भी है www.startektechnology.com के नाम से, आप वहाँ पर भी अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।